दोस्तों सर्दी और खांसी को दूर करने के लिए ये है एक रामबाण रेमेडी, जिसे बच्चे और बड़े दोनों ले सकते हैं, बिल्कुल सेफ है। इसे बनाने के लिए आपको लेना है इतना बड़ा अदरक का टुकड़ा और उसको कद्दूकस कर लेना है। फिर उसे अपने हाथों की हेल्प से निचोड़ लेना है। निचोड़ने के बाद जो इसका जूस निकलेगा अदरक का, उसको एक पैन लेंगे, उसे गैस पे चढ़ाएंगे, उसके अंदर इसको डाल देंगे और फिर इसमें 5 से 6 चम्मच आपको हनी यानी शहद ऐड करना है और इसको 5 मिनट के लिए पकाएंगे। जब ये अच्छे से मेल्ट हो जाए, अच्छे से मिक्स हो जाए सारी चीज़ें, तो आपको एक एयर टाइट कंटेनर लेना है कोई, उसके अंदर इसको भर के रख लेना है। और इसे जब भी बच्चे हैं बड़े, जब भी आपको सर्दी खांसी कोल्ड कफ हो तो इसे 1 चम्मच ले लेना है और आपकी खांसी कोल्ड कफ बिल्कुल दूर हो जाएगा।